गाइस बैकग्राउंड में ब्लॉग चला आप लोगों को आता है मेरी वीडियो में। सो गाइस आज हमारे कसाई मोहल्ले में देख सकते हैं, पता नहीं क्यों है रौनक, पर ये है कसाई मोहल्ला। हम जा रहे हैं पेट्रोल पड़वाने। आज थोड़ा सा हम सबका मूड ऑफ है, जरा का मेरा एक आध दोस्तों का, और बताएंगे, जरूर बताएंगे क्यों ऑफ है। गाइस आज हम चलते हैं पेट्रोल पड़वाने। आज मैं आपको दिखाता हूँ पेट्रोल कैसे पड़ता है स्कूटी में। और गाइस आप सभी ने मेले के ब्लॉग देखे, मेले के ब्लॉग्स आ चुके हैं बहुत सारे, वो ज़रूर देखें और एंजॉयमेंट करें मेले का, जो हमारे मेले में नहीं आ सके हैं। मेला इस बार बहुत ही बढ़िया, बहुत ही अच्छा सा लगा है और शानदार, और भगवान की कृपा से कुछ गलत नहीं हुआ है मेले में, सब बढ़िया चला है, ना बारिश पड़ी है ना कुछ दुर्घटना हुई है, बहुत बढ़िया रहा है मेला इस बार हमारा। हमारी रथ यात्रा भी बहुत बढ़िया रही है और हमेशा ऐसी रहे, हमारे गणेश जी बाबा का आशीर्वाद बना रहे हम पे सब लोगों पर। देखिएगा जब हम आ चुके हैं, कौन सा रोड है? बस स्टैंड है, बस स्टैंड रोड, बस स्टैंड रोड। रोड सब पता है पर नाम नहीं पता खाली। गुरुद्वारा गुरुद्वारा। ये देखिए, ये हमारा नया शूज़ का मॉल खुला है, संजीवनी पैलेस। ये है संजीवनी पैलेस धर्मशाला। ये बस स्टैंड, देखिए बस रात को खड़ी हुई है, एक दो चलेंगी रात को, फिर नहीं चलेंगी, फिर बंद हो जाएगा। तो बता, मेरा मोबाइल भी टूट गया आज, कैमरा टूट गया। मैं जो बता रहा हूँ, जिस टाइम में हारा था ना, उस टाइम में 600 रुपये थे, तो फिर मैं उसके बाद ना वहाँ पे आके खेला, पहले 200 की, फिर 400 की। देखिएगा एक जो है पेट्रोल पंप, पर इस पर बहुत लोग कम पड़वाते हैं, पता नहीं क्यों। सिपाही लाल पेट्रोल पंप है एक, उस पर ज़्यादा भरोसा करते हैं हमारे यहाँ, सब लोग ज़्यादा उसी पर जाते हैं। ये है हमारे अम्बेडकर जी। ये हमारी सबसे पहली रोड है जो सबसे अच्छी बड़ी थी चंदौसी में, सबसे पहली होटल। इससे बेहतरीन रोड कभी नहीं पड़ी, अब पड़ चुकी हैं पर सबसे पहली है पड़ी। यहाँ से बस आती हैं जाती हैं हर जगह के लिए। तो गाइस मैं ये कहना चाहता हूँ कि हमारे चैनल को ज़्यादा से ज़्यादा सब्सक्राइब करवाएं और वीडियो को लाइक करवाएं ज़्यादा से ज़्यादा, मेरी आपसे यही रिक्वेस्ट है। ये देखिए स्टाइल मार रहा है ये तेज चलाकर, पता नहीं क्या करेगा स्टाइल मारकर। पेट्रोल पंप बंद, सिपाही लाल पेट्रोल पंप निकला है बंद, कुछ नहीं है, खाली पड़ा हुआ है ये। सिपाही लाल पेट्रोल पंप निकला बंद, तो फिर तो एक ही पेट्रोल पंप बचा है हमारा, जो हमने अभी आपको दिखाया था। बेचारा, उस पर हम लोग तभी जाते हैं जब बंद होता है। तो गाइस अब चलते हैं फिर जब वापस की 100 नंबर आ गया है। 100 नंबर ये है ये। नागिन बना दे, नागिन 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 बना दे, नागिन बना दे, नागिन नागिन नाम ना बन जाए, नेवला ना बन जाए, नेवला हो रहे तो हम नेवला ना बन जाए। मिट्टी पर पेट्रोल पंप पे देखिए आ चुके हैं और पड़वाएंगे हम पेट्रोल। अब पड़ेगा हमारी गाड़ी में पेट्रोल। एक्टिवा कौन सी है? 6G।
पड़ा हमारी गाड़ी में पेट्रोल। चल तो गाइस हम पेट्रोल पड़वा चुके हैं और हम घूमने जा रहे हैं। अब हम घूमने निकल पड़े हैं। देख सकते हैं घर नहीं पहुंचना चाह रहा है, आज घर नहीं जाऊंगा मैं, आज दिमाग खराब है बहुत। अब हम आ चुके हैं स्टेशन रोड। बियर बार आ गया। स्टेशन रोड स्टेशन रोड स्टेशन रोड। मैंने बियर बार नहीं बताऊँ। ये सब हमारा स्टेशन है। यहाँ ट्रेन की ड्राइवर वगैरह के घर है। बेटा हल्के चला ले, अंधेरा हो रहा है। देख सकते हैं आ चुका है हमारा स्टेशन चंदौसी जंक्शन। चंदौसी जंक्शन ये भी हमारा स्टेशन रोड है। उल्ली साइड और पल्ली साइड स्टेशन रोड। आज से खिसक गई समझ ऐसा वाली वो कहते हैं ना, कहते हैं मुंह में रोटी का कस्सा आया लेकिन वो खाया नहीं, मुझसे पैर निकाल। बस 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 डालो मत बोल ज़्यादा। ये सड़क सही हो गई। अभी हुई है ये है अभी हुई है। हाँ अभी हुई है, सड़क सही है। तो गाइस अब हम आ चुके हैं आवाज विकास। ओहो रोटी अच्छी थी यार। है इनने सुनिया आवाज रात में गया था यार मैं। जो जो खोली न जाओ ठाकुर के सामने ना क्या लगाता पकौड़ी वाला ना लगा कोई पकड़ अंडे वाला है। मैं यहाँ लगाता तेरी कसम। चल आगे लगाए वो भी ना देख लेगा मैं तेरी साइड मिल जाएगी। गाइस अब हम जा रहे हैं घर पे और इसी बात पे अब ब्लॉग हम यहीं पे ख़त्म करते हैं और मिलते हैं अगले ब्लॉग में। आज बस ऐसे ही निकल पड़े थे घूमने, सोचा आज घूमने का ही ब्लॉग बना लें। कल फिर एक अच्छे ब्लॉग के साथ मिलते हैं। चलिए गाइस चलते हैं और मिलते हैं अगले ब्लॉग में। और वीडियो को लाइक जरूर कर देना, चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर देना और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करवा देना और चैनल को सब्सक्राइब करवा देना। मिलते हैं अगले ब्लॉग में। बाय बाय।